बिल्ली और कुत्ता एक पार्क में मिलते हैं। कुत्ता बिल्ली से एक गेंद के लिए खेलने की रिक्वेस्ट करता है। बिल्ली गेंद को देखकर सोचती है कि कैसे खेलना है। बिल्ली गेंद को एक पतंग की तरह उछालती है और कुत्ता हैरान हो जाता है। कुत्ता बिल्ली की हरकत देखकर हंसने लगता है। बिल्ली और कुत्ता एक साथ पार्क में दौड़ते हैं और मजे करते हैं। बिल्ली और कुत्ता एक साथ पार्क के कोने में बैठकर आराम करते हैं। बिल्ली और कुत्ता एक दूसरे को प्यार से देखते हैं और मुस्कुराते हैं।